आज हम जाने वाले हैं मिशन पे, और वो भी बुलडोज़र को लेके। और बुलडोज़र को लेके मिशन पे जाने के लिए हमें सबसे पहले इसे बनाना होगा। और बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका बकेट लगा देंगे, और बकेट को लगाने के बाद हम इसका पहला व्हील लगाएंगे। और अब बारी है दूसरे व्हील की। दूसरा व्हील लगने के बाद तीसरे व्हील की, और तीसरे के बाद हम अपना आखिरी व्हील लगा देंगे। और व्हील लगाने के बाद हम लगाएंगे इसकी लाइट, और लाइट लगने के बाद हम इसके हाथ को लगाएंगे। ये तो यहाँ पे फिट नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये फिट होगा, और इसे फिट करने के बाद हम इसके हाथ को लगाएंगे। और हाथ को लगाने के बाद हम आखिर में इसके सर को लगा देंगे, और हमारा बुलडोज़र फाइनली मिशन के लिए पूरा तैयार है। हम मिशन पे जाने के लिए अब पूरा तैयार है, और हम जैसे मिशन की तरफ निकलेंगे तो हमारे पीछे मिलेगा हरी भरी मैदान। पर यहाँ पे हमें कोई भी मिशन नहीं करना है, हम और आगे जाएंगे। हमारे पीछे एक घर है, पर यहाँ पर भी कोई मिशन नहीं है। और जैसे ही हम थोड़ा आगे और जाएंगे हमें यहाँ पे एक गड्ढा मिलेगा, और यहीं पर ही हमें करना है हमारा मिशन। और जैसे ही हम वहाँ पे जाएंगे हमारा दोस्त आ जाएगा, और हम मिट्टी को कलेक्ट करना शुरू करेंगे। पहली बार जैसे ही हम मिट्टी को डालेंगे तब हमारा मिशन कंप्लीट नहीं होता है, हमें दूसरी बार फिर से मिट्टी को डालना है, और उसके बाद भी हमारा मिशन कंप्लीट नहीं हुआ है, और हम इसलिए आखिरी बार के लिए फिर डालेंगे। और जैसे ही हम डालेंगे हमारा दोस्त मिट्टी लेके चला जाएगा, और हमारा पहला मिशन कंप्लीट हो जाएगा। हमारा पहला मिशन कंप्लीट होने के बाद हम आगे और जाएंगे, क्योंकि अब बारी है दूसरे मिशन की। और दूसरे मिशन की तरफ हम जैसे ही बढ़ रहे हैं हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा है मिशन, और हमारे पीछे एक खूबसूरत घर है, और उसके सामने ही हमें हमारा दूसरा मिशन मिल चुका है। और जैसे ही हम यहाँ पर जाएंगे हमारा दोस्त फटाफट से आ जाएगा, और उसके आते ही हम मिट्टी खोदना शुरू कर देंगे। पहली बार हम मिट्टी खोदने के बाद हमारा मिशन कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए हम दोबारा से खोदेंगे। क्या यहाँ पर हमारा मिशन कंप्लीट हुआ? उसका जवाब है नहीं, क्योंकि हमें आखिरी बार और खोदना है। और आखिरी बार और खोदने के बाद हमारा मिशन फाइनली कंप्लीट हो चुका है, और हम तीसरे मिशन की तरफ हम जाने के लिए पूरा तैयार है। और अब बारी है हमारे आखिरी मिशन की। हमारे पीछे एक खूबसूरत घर है, पर यहाँ पर भी हमें कोई मिशन नहीं करना है, हमें आगे और जाना है। हमारे पीछे आम के पेड़ है, पर यहाँ पर भी हमें मिशन नहीं है। हम जैसे ही थोड़ा आगे जाएंगे हमें हमारा आखिरी मिशन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी हमें मिट्टी खोदना है। और जैसे ही हम यहाँ पे पहुँचेंगे हमारा दोस्त फिर से हमारे पास आ जाएगा, और हम फिर से मिट्टी डालना शुरू करेंगे। और जैसे ही हमने पहली बार मिट्टी को डाला हमारा मिशन कंप्लीट नहीं हुआ है, हम दोबारा से फिर से डालेंगे। और दोबारा से डालने के बाद हमारा मिशन अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि हमें आखिरी बार के लिए और डालना है। और जैसे ही हमने आखिरी बार के लिए मिट्टी डाला हमारा दोस्त चला गया, और हमारा आज का मिशन कंप्लीट हो चुका है।